हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे पत्थलचूड़ के औषधीय गुणों के बारे में। पत्थलचूड़ के औषधीय गुणों के बारे में। पत्थलचूड़ एक ठंडे पौधे हैं और बहुत गुणकारी पौधे हैं। हमारे आसपास कुदरत ने बहुत ज़्यादा औषधीय गुण बिखेरा है। कुदरत का खजाना बड़ा अनमोल है। जानकारी के बिना हम लोग न जाने कहाँ कहाँ भटकते रहते हैं और सब कुछ हमारे आसपास ही होता है, पर हमारे पास जानकारी नहीं होती। कुदरत ने हमारे लिए, हमारी सुरक्षा के लिए, हमारे शरीर की सुरक्षा के लिए बहुत कुछ इस प्रकृति में बिछा रखा है, हमें जानना चाहिए। तो दोस्तों, हम बात करते हैं आज पत्थलचूड़ के बारे में। पत्थल चट्टा भी बोलते हैं इसको, पत्थलचूड़ भी बोलते हैं, पर इसका बहुत अच्छा गुणकारी पौधा है। मोटे मोटे पत्ते होते हैं। देखिए, पत्ता इस प्रकार का होता है और इसका सुबह सुबह खाली पेट खाने से पेट में किसी प्रकार की पथरी हो वो निकल जाता है। पेशाब के जरिए गल जाता है, टूट जाता है। इसका पत्थलचूड़ इसीलिए नाम है कि ये पेट की पथरियों को चूर चूर करके पेशाब के जरिए निकाल देता है। इसलिए इसको अजूबा भी कहते हैं। आश्चर्य होता है आदमी, इसको खाने से पेट की पथरी निकल जाता है। और इसका और भी प्रयोग है। किसी भी प्रकार का खांसी हो, बलगम वाला हो या सूखा हो, जैसा भी खांसी हो, इसके पत्ते का रस निकाल के और थोड़ा सा गर्म करके इसमें नमक डाल के अगर पी लेते हैं तो कैसी भी खांसी हो वो ठीक हो जाता है। बहुत गुणकारी पौधा है पत्थलचूड़। इसको अजूबा भी बोलते हैं, पत्थल चट्टा भी बोलते हैं। तो आज हम पत्थलचूड़ के बारे में जान लिए दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।